हाँ तो दोस्तों, क्या हाल चाल आप सभी लोगों के? क्या आप सभी लोगों को भी गेमिंग करनी है? बजट नहीं है बिल्कुल भी? तो चलो कोई नहीं, 15,000 रुपये लेकर आ जाओ, आपको अच्छी से अच्छी गेमिंग करा के दे दूंगा। इसलिए बस ग्राफिक कार्ड हम इंडिविजुअली नहीं कहने वाले हैं, क्योंकि इन फ्यूचर अपने हिसाब से जब भी आपका बजट बने, 1 ईयर 2 ईयर या 6 महीने बाद, 2 साल बाद, जब भी आपका बजट बने तब आप इसमें ग्राफिक कार्ड लगा सकते हो, अगर आपकी इच्छा हो तो ठीक है। हम 15,000 के अंदर एक बहुत ही शानदार AMD में पीसी लेके आ चुके हैं, जिसमें CPU के अंदर अपना इनफीरियर ग्राफिक कार्ड है। तो चलो बिना किसी देर के स्टार्ट करते हैं। तो हमने यूज किया AMD का Ryzen 5,300 5,003 AMD का Ryzen 5 3,400G प्रोसेसर है, जो कि 11 ग्राफिक कार्ड के साथ आता है। RX विंग का 11 ग्राफिक कार्ड है ये, और 4 कोर के साथ आता है ये, और 2.4.2 गीगावाट 6 MB/सेकेंड AM4 सॉकेट है। और करीबन है ये कि इसकी वारंटी मिलती है। इसका बॉक्स हो गया, और ये इसके साथ लगने वाला फैन हो गया, जो कि अपने इसके ऊपर लगेगा। और इसके साथ नेक्स्ट में बढ़े तो नेक्स्ट में यूज किया क्यूजियल की 16 GB की DDR4। हम इसमें 16 GB रैम देने वाले हैं, और 132 मेगाहर्ट्ज वाली वो भी, जो कि 1800 रुपये में आपको मिल जाएगी। और DDR4 है, काफ़ी बेस्ट रैम रहने वाली है। DDR 1600 मेगा है, मतलब 16 GB की रैम है। 3200 मेगा है। DDR4 100% टेस्टेड है, डेस्कटॉप एंड PC रैम है, जो कि नो डाउट कि आपको कोई प्रॉब्लम होने वाली है इन फ्यूचर या अभी कभी भी। तो और इसके साथ नेक्स्ट पे बढ़े हम लोग। तो नेक्स्ट पे हमने यूज़ किया जेब ऑन इसकी जेब हम एन 256 GB के SSD, जो 1900 MB/सेकेंड डाटा ट्रांसपोर्ट करती है। और नेक्स्ट लेवल परफॉर्मेंस है इसकी, अल्ट्रा लो पावर के साथ, मतलब बहुत कम पावर में चल जाएगी ये। और थे ये कि वारंटी के साथ आती है। ये इसकी सारी जानकारी है। यहाँ पर आप इसके सारे नंबर नंबर पढ़ सकते हो। और 256 की बैंडी के साथ यहाँ पे आती है। ये इसका कुछ बैक पैनल हो गया इसकी। और ये अपने यहाँ पर और जानकारी है। तो ये अपनी काफ़ी बेस्ट लैपटॉप और कंप्यूटर दोनों में लग जाती है ये तो अपनी डेस्कटॉप है। और हीटिंग को भी काफ़ी ज़्यादा अब्जॉर्ब करते हैं, यानी कि ये कोई फाइल अगर अधिकतर है, बहुत सारी होती है जो गर्म होने के बाद फाइल ट्रांसफर नहीं करते। और ये है MSI का A520MA वो मदरबोर्ड है, जो कि AMD Ryzen 3000 को सपोर्ट करता है, 3 जनरेशन के। और AM4 सॉकेट के साथ आता है। DDR4 AM सपोर्ट करता है। M2 USB 3.2 Gen 1 और HDMI पोर्ट माइक्रो ATX के साथ आता है। और ये इसका कुछ दो एम स्लॉट हो गया, एक चॉइस पे कनेक्टेड, एक अपना CPU हो गया, एक अपना ग्राफिक हो गया, अपना क्या बोलते हैं इसको, अपना क्या बोलते हैं, अपना GPU स्लॉट हो गया। यहाँ पर अपना SSD आ जाएगी। और यहाँ पर फैन कनेक्टेड हो गए। और यहाँ पर ज़्यादा जानकारी इधर भी है कि आप लोग देख सकते हो ये। और बॉक्स हो गया ये वाला। और DDR4 की हम हो गई 2.0 यहाँ पर कनेक्टिविटी आती है, बहुत सारी चीज़ें मिलती है। और इससे आपको मिल जाएगी टर्बो M2 SSD, SATA SSD यहाँ पर इंस्टॉल हो जाएगी अपनी इसके अंदर। और ये 4K लेवल तक की अपने ग्राफिक कार्ड को सपोर्ट करता है। ऑडियो पोर्ट इधर इधर हो गए। और ये अपना HD ऑडियो पोर्ट हो गया, USB 2.0 के पोर्ट हो गया, लैन पोर्ट हो गया, USB 3.2 की लैन पोर्ट 1 और Type-A पोर्ट हो गया। और कीबोर्ड माउस कनेक्टेड हो गया, DVD पोर्ट हो गया, HDMI पोर्ट हो गया। और ये इसके साथ में आने वाली एसेसरीज होगी। और सही ये कि वारंटी के साथ आता है। और नेक्स्ट में लेते नेक्स्ट में हमने यूज़ किया इलिट का एक्सपोर्ट का इलिट 1100 एंटी स्पोर्ट का इलिट का 1100 मिड टावर गेमिंग कैबिनेट है। ब्लैक थीम का है, ATX है, ATX है। और 3 फैन के साथ आता है, 3 फैन आगे की तरफ और एक फैन पीछे की तरफ आता है। 120 के फैन के साथ आती है, जो कि काफ़ी बेस्ट है। और 1 ईयर की वारंटी के साथ आती है। ये इसके साइड लुक होगी, आपको दिखाऊँ मैं। तो ये इसका साइड पैनल ग्लास के साथ आता है। ये इसका कुछ फ्रंट से लुक हो गया। और ये आगे से कुछ कूलिंग हवा को अंदर की तरफ एडजस्ट करता हुआ गर्म हवा को पीछे की तरफ निकालता है। और ये अपने पावर ऑन ऑफ बटन हो गया, रिस्टार्ट बटन हो गया, ईयरफोन बटन हो गया, माइक बटन हो गया, बहुत सारी हो गई। और कोई दिक्कत नहीं, 1 मिनट देना मेरे को। ये हो गए। और अपना यहाँ पर आप मिनी ATX, माइक्रो ATX
RTX सपोर्ट कर सकते हो, 300 nm का ग्राफिक कार्ड लगा सकते हो और बहुत सारी चीज़ें। ये इसका कैबिनेट का लुक हो गया कुछ। और 1 ईयर की वारंटी के साथ है। और नेक्स्ट है जेबोनिक्स का ZX 500 वाट की पावर सप्लाई है, जो कि 120 mm RGB फैन के साथ आती है, 12 वाट कनेक्टर के साथ है, मैक्स पावर सप्लाई है और 6 ईयर की वारंटी के साथ ये भी आती है। ये इसके साथ पावर पोर्ट हो गया, 24 पिन हो गया, अपना एडेप्टर हो गया जो कि लगेगा उसमें, और उस ग्राफिक कार्ड कनेक्टेड हो गया, पावर ऑन ऑफ बटन हो गया। ये कुछ इसका आरजीबी लुक हो गया। तो ठीक है, अपने आज की वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ। अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। गुड बाय, जय हिंद, गुड बाय, गुड बाय।